पठान दरिया में गिर गया। डूबते हुए इसके हाथ में मछली आ गई। पठान ने मछली को पकड़कर बाहर फेंक दिया और बोला, जाओ तुम अपना जान बचाओ, हमारा अल्लाह मालिक है। मेंढक बोला, पठान के सर में दिमाग नहीं होता। पठान बोला, होता है। मेंढक बोला, नहीं होता, नहीं होता, नहीं होता। ये कहकर पानी में चला गया। पठान बोला, पागल का बच्चा, इसमें खुदकुशी करने की क्या बात थी। डॉक्टर ज़ख्मी पठान से, अब तो आप खतरे से बाहर हो, फिर भी इतना डर क्यों रहे हो। पठान, जिस ट्रक से मेरा एक्सीडेंट हुआ था इस पर लिखा था, जिंदगी रही तो फिर मिलेंगे। सरदार बहुत देर से अपनी खूबसूरत मंगेतर को देख रहा था। लड़की शर्मा कर बोली, क्या देख रहे हो सरदार। मैं सोच रहा था कि अगर तुम मेरी अम्मी होती तो मैं भी कितना खूबसूरत होता। दो पठान बैंक लूटने गए मगर पिस्तौल ले जाना भूल गए, लेकिन फिर भी बैंक लूट ली। भला कैसे। बैंक मैनेजर भी पठान था। बोला, पिस्तौल कल दिखा देना, हमको तुम्हारी ज़बान पर एतबार है। दुकानदार औरत को कपड़े दिखा दिखा कर थक गया। आखिर तंग आकर बोला, मुझे अफसोस है आपको कोई कपड़ा पसंद नहीं आया। और कोई बात नहीं, मैं तो वैसे भी सब्ज़ी लेने आई थी। थानेदार, ओह, बीवी तो तेरे पड़ोसी की गैब हुई है और रिपोर्ट तू लिखवाने आ गया है। क्यों, क्या चक्कर है तेरा इसके साथ। जनाब, चक्कर वक्कर नहीं है, पड़ोसी की खुशी देखी नहीं जा रही थी। मुझसे 3 दिन हो गए हैं, रोज़ पार्टी पे पार्टी दिए जा रहा है।